हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल खतरी रेफ्रिजरेशन। और आज का टॉपिक है सैमसंग वॉशिंग मशीन के एरर कोड के बारे में, और उसके सॉल्यूशन के साथ हम आपको इस वीडियो के अंदर सारी जानकारी देंगे। हर एरर कोड का सॉल्यूशन हम आपको बताएंगे। सैमसंग वॉशिंग मशीन में जितने भी एरर कोड से सारे एरर कोड्स के बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे, तो हमारे वीडियो में बने रहे, वीडियो को एंड तक देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।